हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इस फ़ैन का वायरिंग चेंज करके दिखाएंगे। देखिए, हम ये फ़ैन तो लाए हैं सिर्फ वायरिंग चेंज करने के लिए, बट इसको खोलने पे पता चला कि इसका सॉफ्ट भी ख़राब है। इसको खोलने के लिए स्क्रू खोलने के बाद इस वायर को पहले हम सारे वायर को ऊपर ले लेंगे। अब हमारा ऊपर वायर आ गया है। अब देखिए, ये हमारा सॉफ्ट कटा हुआ है, जिसके कारण से स्टेटर बॉडी में घस रहा है। कलर देख रहे हैं। अब हम इस सॉफ्ट को निकाल रहे हैं हैमर की मदद से। एक पाइप रखकर उस पे हैमर मार के देखिए, ये हमारा सॉफ्ट निकल गया। अब हम इसमें से चुन के नया सॉफ्ट जो इससे मैच खाता है उसको हम सेट कर रहे हैं। अभी हमारा नया सॉफ्ट सेट हो रहा है। सेट हो जाने के बाद इसमें वायरिंग सेट करके हमें इसे लगाना है, मगर हमें इसमें भी कुछ सावधानियों को ध्यान रखना है कि जैसे हमारा जो पुराना सॉफ्ट था वो थोड़ा सा पिछले हिस्से में बड़ा था और ये वाला सॉफ्ट जो है वो थोड़ा सा छोटा है। ये हमारी वायरिंग में आवाज़ आ रही, तो हम दोनों वायरिंग भी चेंज करेंगे। पुलर की मदद से हम पुलर सेट करके घुमा के वायरिंग को निकाल लेंगे। वायरिंग निकल जाने के बाद हम इसमें NBC का नया वायरिंग सेट करेंगे। दोस्तों, ब्रांडेड वायरिंग होने पे कुछ ज़्यादा दिन तक चलेगा। ये देखिए, हमारी दोनों वायरिंग और सॉफ्ट निकल चुकी हैं। क्योंकि हमने पहले आपको बताया कि हमारा जो सॉफ्ट है वो निचले हिस्से में थोड़ा छोटा है, इसलिए हम इसमें वाइसर डाल रहे हैं, जिसकी मदद से हमारा नीचे वाला जो वायरिंग लगेगा ये थोड़ा सा ऊपर उठ जाएगा और सॉफ्ट में अच्छी तरीके से बैठ जाएगा। अब इसमें नई वायरिंग सेट हो रही है। नई वायरिंग सेट हो जाने के बाद ऊपर वाले हिस्से में भी वायरिंग सेट करना है। आपको हम बता दें, ये दोनों वायरिंग जब भी आप चेंज करिए, एक वायरिंग न चेंज करिए, दोनों वायरिंग साथ में चेंज करेंगे तो जल्दी भी इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। आप देख रहे हैं न्यू इलेक्ट्रो इंडिया और मैं हूं कृपा शंकर चौरसिया। इलेक्ट्रिक से जुड़ी कई सारे वीडियो इस चैनल पे हमने डाले हैं और इलेक्ट्रिक की जानकारी देते रहते हैं। अब नई वायरिंग इसमें लगा के ऊपर ही वाले हिस्से को स्टेटर सब उसमें सेट करने के बाद हमने घुमा लिया। अब ये हम निचला कवर लगा रहे हैं। निचला कवर लगा के स्क्रू से टाइट कर लेंगे और ये ध्यान देंगे कि किसी भी तरीके से हमारा मोटर जो है किसी भी तरफ पकड़े ना, जाम ना हो। अब ये खूब अच्छी तरीके से बैठा के स्क्रू थोड़ा थोड़ा टाइट करेंगे। तीनों को एक साथ में पूरा टाइट नहीं करेंगे, नहीं तो किसी एक तरफ हमारा स्टेटर पकड़ लेता है। ये हमारा स्टेटर टाइट हो गया, अब एकदम फ्री है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें हम कैपेसिटर का कनेक्शन कर लेंगे। कनेक्शन करने के बाद हम इसे टेस्ट करेंगे। टेस्ट कर रहे हैं, देखिए कोई भी आवाज़ नहीं आ रहा, आपको सुनाते हैं।